तो ये 100 से लेके 1000 रुपए तक के सेटिस्फाइंग प्रोडक्ट। तो देखते हैं कौन सा ज्यादा सेटिस्फाइंग है, क्योंकि पहले है ये 100 रुपए का पॉपकॉर्न पेन। हाँ भाई पॉपकॉर्न इसलिए क्योंकि लिखने के बाद जब हम इसे गर्म करेंगे तो ये जो इंक से लिखा है वो पॉपकॉर्न के जैसे फूल जाती है। वेल ये कुछ नया है, एकदम मस्त, इसीलिए 100 रुपए के हिसाब से बेस्ट है। बट नेक्स्ट ये है 300 रुपए का इन्फिनिटी ट्रायंगल। इसमें अगर हम एक पीस को कोई भी एक साइड से पास करेंगे तो बहुत ही स्मूथली आर पार हो जाता है, इसीलिए तो देखने में एकदम इल्यूजन जैसे लग रहा है। बाकी 300 रुपए के हिसाब से ठीक ठाक है। बट नेक्स्ट ये है 500 रुपए का स्ट्रेस रिलीफ टॉय। वेल अगर हम इसे सिंपली स्क्वीज करेंगे तो हमें सेटिस्फाइंग लगना चाहिए। इसे सेटिस्फाइंग तो नहीं पर खतरनाक बोल सकते हैं। बट लास्ट ये है 1000 रुपए का पंचिंग बैग। कुछ भी गुस्सा आया तो इसे ही मारना है, बस देखते हैं कितना मजबूत है।